हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत हमारे चैनल में। बात करेंगे राजस्थान में मानसून कब आएगा, इसको लेकर विशेष रिपोर्ट इस वीडियो में देंगे आपको। तो चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए आप कौन से ज़िले से बिलोंग करते हो। सबसे पहले आप सभी से निवेदन है कि इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो राजस्थान में मानसून की अब जो इंतजार की घड़ियाँ हैं वो लगातार समाप्त होने को जा रही हैं। राजस्थान में कई जिलों में मानसून की दस्तक अगले 12 घंटों के दौरान हो जाएगी। आईएमडी द्वारा भी एक बड़ी घोषणा की जाएगी। तो आपको बताएंगे राजस्थान के कौन कौन से ऐसे ज़िले जहां पर मानसून अगले 12 या 36 घंटों के दौरान पहुंचने वाला है। तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखें। सबसे पहले अगर हम भारत के मैप पर ले चलते हैं आपको, तो भारत के मैप पर आप देख सकते हो मानसून को जो रेखा है वो गुजरात के ज़िले हैं वहाँ से गुजर रही हैं और पश्चिमी मध्य प्रदेश के बीचों बीच से होते हुए मध्य उत्तर प्रदेश के जो दक्षिणी पूर्वी ज़िले हैं वहाँ से होते हुए हरियाणा और पंजाब के जो निचले दक्षिणी इलाके हैं वहाँ से गुजर रही है। यानी राजस्थान के काफ़ी करीब मानसून है। आने वाले 12 से 36 घंटों के दौरान राजस्थान में मानसून की जो प्रवेश करने की प्रक्रिया है वो हो जाएगी और राजस्थान में कई जिलों में मानसून की जो प्रवेश कर जाएगा। हमको बता दें कि आईएमडी द्वारा भी एक बड़ी घोषणा की गई है मानसून की, वो भी हम इस वीडियो में बताएंगे। राजस्थान में पिछले 24 घंटों में मानसून कहाँ तक पहुँचा है और राजस्थान में कब पहुँचने वाला है, इसको लेकर भी आईएमडी ने बड़ा अपडेट दिया है। हम बताएंगे आपको इस वीडियो में आगे, वीडियो को आप पूरा जरूर देखें। तो दोस्तों ये देख सकते हो, ये आईएमडी द्वारा एक मैप जारी किया गया है। इसमें देख सकते हो आप कि जो गुजरात के इलाके हैं, गुजरात के जो सूरत के आसपास के इलाके हैं वहाँ से पश्चिमी मध्य प्रदेश जो इलाके हैं और यहाँ पर सीधे उत्तर प्रदेश से होकर उत्तर ये धीरे धीरे जो पंजाब और हरियाणा के जो इलाके हैं वहाँ से ये धीरे धीरे आगे बढ़ रही हैं। अब लगातार संभावना बन रही है कि राजस्थान के जो उत्तरी ज़िले हैं वहाँ से प्रवेश मानसून कर सकता है। राजस्थान के कई इलाकों में मानसून की दस्तक अगले 48 घंटों के दौरान कई जिलों में हो जाएगी। हालांकि आपको बता दें कि मानसून की धमाकेदार एंट्री तो नहीं होगी, लेकिन काफ़ी जगहों पर मानसून की दस्तक हो जाएगी। यानी कि पश्चिमी विक्षोभ आया हुआ है जिसकी वजह से राजस्थान की कई जिलों में प्री मानसून की बारिश जारी है। एक डिप्रेशन बना हुआ है बंगाल की खाड़ी में, अगर वो राजस्थान की तरफ आता है और मानसून भी जो सक्रिय होता है तो राजस्थान में काफ़ी अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है 20 जून तक। तो उम्मीद करेंगे राजस्थान के कई जिलों में अच्छी बारिश हो। आप लगातार हमारे चैनल के साथ जुड़े रहो। राजस्थान में अगले 12 से 48 घंटों के दौरान राजस्थान में मानसून पहुंचने वाला है। राजस्थान में अच्छी बारिश की उम्मीद अगले 48 से 96 घंटों के दौरान बन रही है। आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट करके जरूर बताइए दोस्तों आप कौन से ज़िले से बिलोंग करते हो। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।